हरे कृष्णा, राधे राधे। तो अभी हम लोग इस्कॉन टेम्पल आए हुए थे, तो हम लोग सुंदर सा दर्शन करते हैं। दर्शन करने के बाद हम लोग अपने अपने स्थान पे बैठ जाते हैं, क्योंकि यहाँ पे भागवत कथा चल रही थी। तो उसके बाद हम लोग बैठ के अपने स्थान पे माला करने लगते हैं। माला करते समय वक्त हमें एक सूचना मिलती है कि यहाँ पे नौका विहार उत्सव मनाया जा रहा है, जो कि 21 जून को है। और ये उत्सव को हम लोग चंदन यात्रा भी कहते हैं, जो कि अक्षय तृतीया से शुरू होती है। ये हर साल मनाया जाता है। तो आप लोग ज़रूर एक बार इसमें आइएगा, अगर आप लोग इस लोकेशन पे होंगे, और आइएगा ज़रूर। राधे राधे।